आहोर उपखंड के हरजी कस्बे में पहली बारिश में ही स्वच्छ भारत अभियान की धज्जियां उड़ाकर रख दी। हरजी के मुख्य मार्केट में जैसे पॉलिथीन की बारिश हुई हो, ऐसा नजारा देखने को मिला। दूरसंचार कार्यालय के आगे से लगाकर अटल सेवा केंद्र के पास, जलदाय विभाग कार्यालय के पास, मार्केट के हर दुकानों के आगे कचरे का अंबार नजर आया और प्रशासन कुंभकर्णी नींद में है। फिलहाल खास खबर बुलेटिन में इतना ही और तमाम खबरों के लिए देखते रहिए डीपीके न्यूज। नमस्कार।